हेलो गाइज, कैसे हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज फिर से हमारे पास एक हीरो की स्प्लेंडर प्रो बाइक है और इसमें जो इंजन से कुछ साउंड है ऐसा, जो कि हम आपको सबसे पहले सुना देते हैं। तो चलिए हम बाइक को स्टार्ट करते हैं गाइज और आपको हम आवाज़ दिखाते हैं। तो जब भी हम बाइक को आगे बढ़ाते हैं तो इंजन से हन की साउंड आता है। तो चलिए हम सबसे पहले आपको साउंड सुनाते हैं। तो आपने देखा अभी किस तरीके से जैसे ही हम बाइक को आगे बढ़ाते हैं इंजन से हन सी साउंड आता है, हूँ सी। तो इस साउंड को हमें ख़त्म करना हो, किस तरीके से सॉल्व करना है। तो चलिए गाइज, हम सबसे पहले इस चैम्बर को खोलेंगे और क्लच प्लेट, इसका जो जीपीटी पैनियन होता है, उन चीज़ों को हम चेंज करेंगे और उसमें क्या दिक्कत है, क्या कारण होता है, कब उसे चेंज करना चाहिए और वो चेंज क्या प्राइस है उसका और किस किस बाइक में हम उसे चेंज कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ पूरा फुल डिटेल में हम बताने वाले हैं। चलिए गाइस, फटाफट से हम इसे ओपन करते हैं और इसी के साथ साथ जो इंजन से भी कुछ इसका झरझर की साउंड है, तबकि इसका जो टाइमिंग चेन हमने चेक किया वो बिल्कुल टाइट है, पर टाइमिंग चेन इस बाइक का नहीं है, दूसरे बाइक का लगा हुआ है। तो चलिए हम उसका भी काम करेंगे और इसका आवाज़ बिल्कुल स्मूथली करेंगे। यहाँ से हमने क्लच वाला जितना भी पार्ट्स होता है पूरा हमने निकाल दिया है। और गाइज मैं दिखा देता हूँ आपको कि इसे हम जीपीटी पैनियन बोलते हैं, जो कि इनके ज़रिए से हमारा बाइक में इस तरीके का साउंड आता है, जो कि जब भी हम बाइक को आगे बढ़ाते हैं गियर में डाल के हन सी हूँ सी आवाज़ आता है। चाहे वो हीरो की बाइक हो या होंडा की हो या टीवीएस की हो या बजाज की हो, कोई सा भी कंपनी की बाइक हो, अगर ये पैनियन हर बाइक में दिया हुआ होता है, अगर ये चीज़ घिस जाता है यहाँ पे, मतलब हल्का इसमें सिर्फ दाग आता है, देख सकते हैं आप, हल्का दाग आने के कारण से इस तरीके से बाइक में आवाज़ करने लगता है। और ऐसे हमें महसूस, मतलब चलाने में हमें अच्छा ही नहीं लगता है और आवाज़ बिल्कुल बेकार लगता है। तो इसका जो प्राइस है वो 290 रुपया प्राइस है और हर बाइक का मतलब अलग अलग रेट आता है और अलग अलग इसका जो सिस्टम होता है वो चीज़ होता है। तो ये हमारे पास जीपीटी पैनियन है और इसका जो प्राइस है 290 रुपये प्राइस है। तो चलिए हम इसे गाइज बाहर निकालते हैं और आपको दिखाते हैं कि इसमें आखिर ख़राब क्या होता है। तो गाइज मैं बता देना चाहता हूँ कि इसमें जो ख़राब होता है वो यहाँ पे सिर्फ हल्का दाग आता है। तो आपने देखा होगा, यहाँ पे मैं दोनों आपको दिखा देता हूँ, देख सकते हैं। तो सिर्फ हल्का मतलब दाग आता है और इनके कारण से इस तरीके से साउंड आता है, जो कि हमें सुनने में बिल्कुल बकवास लगता है, अच्छा नहीं लगता है। तो चलिए गाइज, फाइनली हम इसे लगाएंगे और फिर हम आपको बाइक सेट करके फिर आवाज़ भी सुनाएंगे और इसी के साथ साथ जो हमने बताया था कि झरझर की जो इंजन का साउंड है उन चीज़ों को भी हम देखेंगे। तो चलिए गाइज, इसे हम फिट करते हैं। इसमें हमें कुछ नहीं करना होता है, बस इसे हम इस तरीके से लगा देंगे और इसके बाद इसका जो क्लच हाउसिंग होता है उन सब चीज़ों को हमें लगा देना है ये। और इसमें ये चीज़ भी एक प्ले होता है, जो कि इस तरीके से हिलाने के बाद हमें प्ले महसूस होता है। तो पर इसमें उस तरीके से दिक्कत नहीं है, ये चीज़ प्ले नहीं है इसका, तो इसके ज़रिए से उतना दिक्कत नहीं है। और इसमें अगर प्ले आ जाता है तो इसके ज़रिए से क्या होगा, जब भी हम बाइक को आगे बढ़ाएंगे झटका सा महसूस होता है और हनहनाहट सी आवाज़ आता है। तो अब इसे लगा देना है और इसके बाद इसके ऊपर क्लच प्लेट लगा के हम पूरा फिट करेंगे। और चलिए गाइस, हम आगे की प्रोसेस आपको दिखाते हैं। तो जब गाइस हमने इसका कैम खोला तो कैम का ये जो बेरिंग है ये चीज़ काफ़ी पले है, ये बेरिंग और ये बेरिंग। हालांकि चाहे तो आप पूरा कैम ये सब चीज़ पूरा बदल सकते हैं, पर यहाँ पे जो हमने देखा इसका ये चीज़ बिल्कुल भी घिसा हुआ नहीं है, ये बिल्कुल ठीक है। तो इसका जो प्रॉब्लम है सिर्फ बेरिंग में प्रॉब्लम है, तो इन दोनों बेरिंग को हम चेंज करेंगे। आप भी अगर चाहते हैं कि बेरिंग हम चेंज करें तो सिर्फ बेरिंग भी चेंज करें, कोई भी दिक्कत नहीं। ये चीज़ हमारा कैम सही होना चाहिए, तो आप बेरिंग चेंज करके आराम से चला सकते हैं और इंजन का आवाज़ भी बहुत ही स्मूथली आएगा। तो इसका जो बेरिंग है आप बेरिंग देख सकते हैं, ये इसका बेरिंग है जो कि 6905 इसका नंबर है बेरिंग का। और यहाँ पे देख सकते हैं आप 6902। तो ये दोनों बेरिंग को हम लगाएंगे और बिल्कुल जेन्युइन है, एनबीसी का काफ़ी मस्त बेरिंग होता है। तो जब भी आप इसका बेरिंग चेंज करें तो ये एनबीसी कंपनी का बेरिंग लगाएं। इंजन में
कहीं पे भी आप कोई सा भी बेरिंग लगाते हैं तो NBC का बेरिंग लगाएं, चाहे वो क्रैंक का हो या चैम्बर की बेरिंग हो। और इसी के साथ साथ गाइज हम इसमें टाइमिंग चेन लगाएंगे सिर्फ, और फिर हम बाइक का आवाज़ देखेंगे किस तरीके से हमारा आवाज़ होता है। चलिए हम ये सब चीज़ लगाते हैं और आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले हमें इसे लगाना है और इस तरीके से लगा के सेटिंग पे हमें चोट मारना है। तो हमारा बैठ चुका है और जो इसका प्ले है अब ज़रा सा भी प्ले नहीं है, और पहले क्या था ज़्यादा प्ले था। इसके ज़रिए से हमारा बाइक का झरझर की आवाज़ आता है। तो इस कैम को निकालने के लिए हमें ये रोकर निकालने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हम कैम निकाल के टाइमिंग पे ला के इसे निकाल के फिर इसी तरीके से हम इसे अंदर डाल सकते हैं। पर इसका जो हमें सेटिंग पे डालना है वो ये चीज़ हमें आगे की ओर रखना है, ये तभी हमारा सेटिंग पे ये चीज़ आराम से बैठ जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये चीज़ बिल्कुल आराम से बैठ चुका है। अब इसके बाद हमें टाइमिंग चेन को लगाना है। और इसके बाद इसके बीच में ये रूलर लगाना है। कर रही हो। तो यहाँ पे हमें इस तरीके से टाइमिंग को मिलाना है। ये बिंदी का निशान यहाँ पे मिलाना है और ये क्रैंक का जो चाबी होता है इसे हमें आगे की ओर रखना है। इस तरीके से हम टाइमिंग को सेट करते हैं और फिर यहाँ से जो ये बांसुरी होता है इसे हमें नीचे की ओर दबाना है। तो यहाँ पे इस बांसुरी को हमें दबाने के लिए क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा हार्ड लगता है ये। तो यहाँ से जो एक 8 नंबर का बोल्ट होता है इसे अगर हम लूज कर देते हैं, मतलब खोल देते हैं, तो हमें ये चीज़ आसान होता है पूरा। और उसके बाद फिर इसे टाइट करके यहाँ से हमें कंप्रेसर बना देना है। इस तरीके से इंजन वायर डालना है और फिर यहाँ से हमें दबाना है। यहाँ ऑटोमेटिक कंप्रेसर पूरा हार्ड हो जाता है, देख सकते हैं आप। और टाइमिंग चेन भी हमारा टाइट है बिल्कुल। तो यहाँ से गाइस जब हमने टाइपिट इसका चेक किया तो टाइपिट भी बिल्कुल सही है, बिल्कुल साइड प्ले है। तो चलिए अब हम इसे पूरा फिट करते हैं और आपको साउंड और पिकअप भी आपको दिखाएंगे। तो इसका हमने क्लच प्लेट जो खोला था उसमें सेंटर हब भी इसका पूरी तरीके से मतलब ख़त्म हो चुका था। सेंटर हब को भी हमने नया लगाया है। तो चलिए गाइस बाइक का पिकअप और साउंड हर एक चीज़ हम सुनाते हैं पहले की से, हालांकि अच्छा है या ख़राब है। तो वीडियो में ज़रूर बने रहे और हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो हमारा काम जितना भी था हमने पूरा क्लियर किया। तो गाइस एक पार्ट्स लगा के और इंजन का आवाज़ बेहतरीन हमने किस तरीके से किया आपने देखा। एक तो हमारा था कि जब भी बाइक हम आगे बढ़ाते थे धुआं का साउंड था, तो उसके लिए हमने जीपीटी पेनियन चेंज किया। और झरझर और कटकट की जो साउंड था तो उसके लिए हमने रोक कैम को निकाला और उसका दोनों बेरिंग ख़राब था और उन दोनों बेरिंग को हमने चेंज किया। तो जब भी अगर आप आवाज़ को सही करना चाहते हैं, स्प्लेंडर रहे या पैशन प्रो या CD डिलक्स, तो किसी भी कंपनी का बाइक हो तो आप उसका अगर आवाज़ साउंड अच्छा करना चाहते हैं, टाइमिंग चेन और कैम रोकर और ये सब और टाइमिंग चेन, इतना मतलब पार्ट से हमें चेक करना है। एक तो होता है टाइमिंग चेन हमारा लूज है या कैम रोकर का बेरिंग ख़राब है या कैम ख़राब है या रोकर ख़राब है, इसके ज़रिए से भी इंजन का साउंड सही नहीं होता अगर हम टाइमिंग चेन नया भी लगाते तब पर भी। तो चलिए गाइज फाइनली हम बाइक आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं। पहले से हमारा साउंड अब बिल्कुल बेहतरीन है। इंजन में कम खर्च हुआ था, तो अगर आप जब भी इंजन में खर्च करते हैं तो 8,000 10,000 के लमसम खर्च करें और इंजन का पूरा पार्ट्स चेंज कराएं, तभी आपका इंजन का आवाज़ स्मूथ आएगा और अच्छा आएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और इसी के साथ हमारे चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब करें।